हेलो व्यूअर्स, आप सभी का टेस्टी वेज रेसिपी में बहुत बहुत स्वागत है। आज मैं आपके लिए लाई हूँ बहुत ही हेल्दी और आसान सब्जी की रेसिपी। और ये वाली जो सब्जी है वो सिर्फ बरसात के टाइम ही अवेलेबल रहती है। सीजनल फ्रूट्स और वेजिटेबल्स खाने से ही हमारी इम्यूनिटी जो है वो बढ़ेगी और हम हेल्दी रहेंगे। तो यहाँ पे मैंने ले लिया है 300 ग्राम कंटोली, या फिर इसे आप काकोरा भी कह सकते हैं। ये बिल्कुल करेला के जैसा दिखता है, छोटा साइज में, पर ये करेले के जैसा कड़वा जरा भी नहीं है। हम इसे पानी में अच्छे से धो लेंगे। देखिए उसके स्किन के ऊपर जितने भी गंदगी है पानी में धोने से वो सारी चली जाएगी। धोने के बाद हम इसे चॉप करने वाले हैं। तो सबसे पहले इसका जो डंडी है वो निकाल लेंगे चाकू की मदद से, और नीचे वाला पार्ट भी स्लाइस कर लेंगे, और फिर बीच में से एक कट लगा के इसे पतले पतले स्लाइसेस में कट कर लेंगे। अब ये वाली जो कंटोली थी उसके अंदर का पार्ट बहुत ही सॉफ्ट था, वाइट कलर का, सीड्स भी नरम थे। लेकिन ये वाली जो है उसके जो सीड्स है वो काफ़ी हार्ड है और ये येलो कलर का है। तो सबसे पहले इसके सीड्स निकाल लीजिए और उसके बाद इसे स्लाइस कीजिए। इस वेजिटेबल में कैलोरीज बहुत ही कम होती हैं, इसलिए वेट लॉस के लिए ये परफेक्ट ऑप्शन है। साथ ही प्रोटीन्स में भरपूर है। विटामिन्स, मिनरल्स और एंटीऑक्सीडेंट्स की मात्रा इस सब्जी में भरपूर है, इसीलिए एंटी एजिंग का काम भी करता है और साथ ही हमें कोल्ड, फ्लू, सीजनल एनर्जी से भी बचाता है। इसीलिए इन बरसात के मौसम में आप भी इसे लाइए और बनाइए। तो यहाँ पे कढ़ाई ले ली है जिसमें मैं ऐड करूँगी 2 बड़े चम्मच तेल, 1 चम्मच जीरा डाल दिया है। जैसे ही जीरा चटक जाए उसमें हम डाल देंगे हरी मिर्च। हरी मिर्च को बीच में से स्लिट करके लिया था, कम ज़्यादा आप कर सकते हैं अपने टेस्ट के अकॉर्डिंग। 1 बड़ा प्याज लिया है जिसे मैंने छोटा छोटा चॉप करके ऐड कर लिया है इसमें। प्याज को हम 1 से 1.5 मिनट तक पका लेंगे, लगभग पिंक कलर आने तक। और फिर मैं इसमें ऐड करूँगी 1 छोटा सा बटाटा या फिर आलू जिसे मैंने चॉप कर लिया है। ऊपर से डालेंगे कंटोली और हल्का सा नमक। आलू डालना बिल्कुल ऑप्शनल है, लेकिन जो मेरा बच्चा है वो बिना आलू के इसे खाएगा ही नहीं। आलू तो उसका फेवरेट है, तो इसीलिए मैंने इसमें डाल दिया है। अगर आपको आलू पसंद नहीं है तो आप इसे अवॉइड भी कर सकते हैं। नमक डालकर इसे हमने अच्छे से मिक्स कर लिया है और फिर इसमें डालेंगे 1/4 चम्मच हल्दी पाउडर। हल्दी में हीलिंग प्रॉपर्टीज तो है ही, साथ ही में हमारी सब्जी को बहुत ही अच्छा कलर भी देती है। अब इस सब्जी में हम थोड़ी सी पानी के छींटे मार देंगे और फिर इसे ढककर पका लेंगे लो टू मीडियम फ्लेम पर लगभग 7 से 8 मिनट के लिए। 8 मिनट हो चुके हैं और हमारी जो सब्जियां हैं वो बहुत ही अच्छी तरीके से पक गई हैं। आप चाहे तो यहाँ पे नमक चेक कर सकते हैं, कम है तो और ऐड कर लीजिए। आधा कप ऐड किया है ग्रेट किया हुआ नारियल, और साथ ही में डाल देंगे कटा हुआ हरा धनिया। मिक्स कर लीजिए इसे अच्छे से और हमारी सिंपल सी बहुत ही टेस्टी कंटोली की सब्जी यहाँ पे बनकर तैयार है। आप चाहे तो इसे चपाती के साथ एंजॉय कर सकते हैं या फिर दाल राइस के साथ भी बहुत ही बढ़िया लगेगा। तो हेल्दी रहने के लिए सीजनल वेजिटेबल को ज़रूर इंक्लूड कीजिए अपने डाइट में। रेसिपी अच्छी लगी तो लाइक कर दीजिए, फ्रेंड्स और फैमिली के साथ शेयर कीजिए और चैनल को सब्सक्राइब ज़रूर कीजिएगा।